आप देख रहे हैं न्यूज हंट एक्सप्रेस, हर पल आपके साथ। आज जिलाधिकारी संजय कुमार सिंह एवं पुलिस अधीक्षक अभिषेक यादव द्वारा G12 परिसर में ब्लैकआउट मॉक ड्रिल का आयोजन कर आपदा प्रबंधन एवं सुरक्षात्मक तैयारियों के अभ्यास का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न विभागों के मध्य आपसी समन्वय और आपात स्थिति में तत्काल प्रतिक्रिया देने की क्षमताओं को परखा गया। मॉक ड्रिल के दौरान किसी बाहरी आक्रमण या आपात परिस्थिति जैसे कि हवाई हमले या आगजनी की स्थिति में किस प्रकार अग्निशमन दल, चिकित्सा सेवा, पुलिस बल और अन्य संबंधित विभागों द्वारा कार्यवाही की जानी है, इसका व्यावहारिक अभ्यास किया गया। इस मॉक ड्रिल के उपरांत नगर क्षेत्र में भारी पुलिस बल के साथ फ्लैग मार्च कर आम नागरिकों को सुरक्षा का एहसास कराया गया। इस दौरान अपर पुलिस अधीक्षक विक्रम दहिया, अपर जिलाधिकारी श्रीमती ऋतु पूनिया, मुख्य चिकित्साधिकारी डॉक्टर आलोक कुमार, क्षेत्राधिकारी नगर दीपक चतुर्वेदी, सिटी मजिस्ट्रेट, अग्निशमन विभाग, स्वास्थ्य विभाग एवं पुलिस विभाग के अन्य अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्थित रहे। जनपद पीलीभीत में आज रात्रि में 8 बजे जिला प्रशासन पुलिस, इसके अलावा हमारी फायर की, मेडिकल की टीमें हमारे इसका अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, जन सहयोग के लिए हमारे यहाँ पे विभिन्न जन जागरण के जो लोग हैं उन सबों को साथ में लेते हुए एक ब्लैकआउट की मॉक ड्रिल कराई गई है। इस ड्रिल के माध्यम से ये अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश की गई है सबसे पहले कि ब्लैकआउट के सिनेरियो में या एयर रेड्स के सिनेरियो में सायरन बजने पे किस प्रकार से रिएक्ट करना है, और सेकंड मॉक ड्रिल कराई गई है जिससे जो हमारे इमरजेंसी रिस्पांस या फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स होते हैं, जिसमें पुलिस, मेडिकल और फायर, 3 हमारे प्राइमरी फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स होते हैं जो रिस्पॉन्ड करते हैं ऐसी क्रिटिकल सिचुएशंस में, उनको कैसे रिएक्ट करना है, उनका क्या मोड ऑफ एक्शन रहेगा, उनका क्या SOP रहेगा, उस चीज़ के संबंध में ये मॉक ड्रिल का रिहर्सल करा गया और इसको आज 8 बजे से पीलीभीत में जनपद में कराया गया और ये अभी सकुशल संपन्न इस मॉक ड्रिल को कराया गया। अभी सर शहर में फ्लैग मार्च भी निकाला जाएगा, लोगों को जागरूक करने के लिए अभी और क्या चीज़ें आपके द्वारा करवाई जा रही है? इसमें अगले कुछ दिनों तक जागरूकता विभिन्न तरीकों से करी जाएगी। पुलिस के द्वारा फ्लैग मार्च भी किया जा रहा है, पुलिस और प्रशासन के द्वारा जॉइंट रूप से जो हमारे सभी अधिकारीगण हैं उनके द्वारा फ्लैग मार्चेज, पेट्रोलिंग और इसके अलावा स्कूल्स और कॉलेजेस में अवेयरनेस प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ जो हमारी दंगा नियंत्रण स्कीम है, इंटरनल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं, अगले कुछ दिनों में उनका भी रिहर्सल किया जाएगा। तो लगातार अवेयरनेस और प्रिपेयर्डनेस दोनों पे पैरेलल काम चलता रहेगा। थैंक यू।